Give me a second. Yeah. Just मैं second. क्वेश्चन कर रही हूँ मैम, क्या कुछ कहना चाहेंगी 2 बीघा जमीन और फर्स्ट वाला हम आपके बारे में जानना चाहेंगे कि कितना कनेक्ट है आप इस मूवी और डायरेक्टर से? तो मैं उनकी बेटी हूँ, थर्ड डॉटर ऑफ मिस्टर बिमल रॉय, हु डाइड मेनी इयर्स अगो. ही डाइड इन 1966. सो एंड दिस फिल्म वॉज मेड व्हेन आई वॉज 2 इयर्स ओल्ड. And today I was thinking, when I looked at the audience, I saw so many young people, and I thought 70 years after the film was made, people are still coming, still wanting to watch, and watching, you know, sitting there and watching the film. And do because main ke bare mein ek hi baat main mere ko yaad aa rahi hai ki someone told me they were coming to India for the first time, and they asked this gentleman, he asked a friend, what film I want to see, I want to know about India, what film, you know, can you suggest, because he was a film lover, you know, so what film should I see? And that friend just told him, see Do Bigha Zameen. So this man, he was French, he saw the film and he said, you know, I saw one film, a story about a farmer and about the city of Calcutta, and I felt I knew everything there was to know about Calcutta and about the Indian people. सो ये फिल्म का वो पावर है कि एक ही, इट्स ओनली वन मैन स्टोरी, बट इट इज़ लाइक द स्टोरी ऑफ इंडिया एंड ऑफ यू नो होप एंड लॉस. 70 साल बाद 2023 में मूवी दिखाई जा रही है, इसके पीछे का रीज़न क्या क्या? इसके बाद भी सर की जितने भी फिल्में हैं, बंदनी, सुजाता, वो फिल्में भी हमें बड़े स्क्रीन पर दिखाई जाएंगी? जी हाँ, ये फिल्म अभी रिस्टोर हो रहा है फॉर द अमेरिकन एंड यूरोपियन मार्केट. And I think they will be shown in India because they were made for big screen, and if there are theaters that are willing to show the films, then we will definitely be very, very happy if people want. PVR is already interested. They showed, as you know, there was a big retrospective of Amitabh Bachchan, aur uske pehle Dilip Kumar ki bhi retrospective hua tha December mein. So they want to do one for Bimal Roy once the films are restored. जहाँ हम बॉलीवुड में देखते हैं मैम, हर एक मूवी की रीमेक बनती है, तो कभी ऐसा कोई डायरेक्टर सामने से नहीं उभर के आया कि हाँ हम इस फिल्म को एक बार फिर बड़े पर्दे पे एक नए स्टार कास्ट के साथ, नए हीरो हीरोइन के साथ में इस मूवी को लाते हैं? देखिए, ये बहुत कठिन फिल्म है टू रीमेक. सी, लॉट ऑफ पीपल हैव वॉन्टेड टू मेक रीमेक मधुमति बिकॉज इट वॉज अ ब्लॉकबस्टर. Lot of people have wanted to color Madhumati. My brother and we refused. We said no, it should be the way it is, a black and white classic. Do Bigha Zameen, I do not think somebody can make it. See, in those days films were not made for money, and mera pitaji ne ek bar kaha tha ki I don't make films to make money. So wo integrity aur wo honesty se koi film banane se shayad aisa film hogi. Main janana chahengi ki Vimal Roy sir kitne saalon baad film aa rahi hai, यादें ताज़ा हो जाती हैं आपके उनके साथ? बट वी लॉस्ट माई फादर वेन वी वर वेरी यंग, आई वॉज ओनली 15, माई ब्रदर वॉज 11. सो वॉट एवर वी रिमेंबर ऑफ हिम, ही वॉज ही वर्कड ऑल द टाइम, दैट्स वॉट आई रिमेंबर. ही वॉज नेवर एट होम. माई मदर ब्रॉट अस अप. माई फादर वॉज, आई थिंक ही न्यू दैट ही हैड वेरी शॉर्ट टाइम टू लिव. सो इन द शॉर्ट टाइम दैट ही मेड फिल्म, he came to Bombay in 1951. He died in 1966. In 14 or 15 years he made 15 films. So every year jaate jaate aap apne audience ko kya kuch kehna chahenge is film ke related? Main ye kahungi ki agar aap mein se koi filmmaker hai to aise film banaiye aap, because people will watch these films for many years, you know. So कलर फिल्म्स तो बहुत आए हैं, जाएंगे भी, यू नो, आते जाते हैं, बट पीपल आर स्टिल वॉचिंग दिस फिल्म्स. थैंक यू सो मच. दो बीघा जमीन मूवी देखकर आ रहे हैं, 70 साल पुरानी ब्लैक एंड वाइट फिल्म, आपको कैसी लगी? बहुत ही बढ़िया लगी देख के. बहुत ही खुशी भी हुई कि दुख भी हुआ, जैसे कि पहले के ज़माने में ज़मींदार थे वो ज़मीन हड़प लेते थे, अपनी 2 बीघा ज़मीन बचाने के लिए किस तरह से संघर्ष करना पड़ता है. बहुत ही अच्छी फिल्म बनाई है बिमल रॉय जी ने. तो बिमल रॉय सर की
डायरेक्शन मूवी कैसे लगी, मुझे कॉन्सेप्ट ऑफ कास्टिंग हीरो हीरोइन कैसे लगी? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। रिलेट कर पाए आप इस मूवी से? बहुत कुछ सीखने मिला है कि पहले के ज़माने में ऐसा होता था। हम बहुत खुश नसीब है कि ये जो फिल्म है फिर से दिखाई गई और हमको बड़ी स्क्रीन में देखने मिला। इसके लिए थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। 2 बीघा जमीन देखकर आ रहे हैं, 70 साल पुरानी मूवी ब्लैक एंड वाइट, कैसी लगी फिल्म आपको? बहुत सीखे हम। रेस्टोरेशन देखा, ऐसी फिल्म वो टाइम में कैसे बनाई रहेगी ये सोच रहे हम कि वो साल में ये सब चीज़ें कैसे की होगी उन्होंने। उसका एडिटिंग बहुत अच्छा है, उसमें जो कटिंग्स लगाए थे वो टाइम पे वो भी बहुत अच्छे लगे हम लोग को। कितना रिलेट कर पाए इस फिल्म को खुद से, क्योंकि ये कल्चर गांव के कल्चर को दिखाया गया है, कभी गांव में जाते होंगे किसानों से मिलते ही होंगे, तो कितना रिलेट कर पाए आप? ऐसा लग रहा है कि ये अभी की फिल्म है, अभी भी हमारे इधर वैसे भी वैसा ही है, ज़्यादा कुछ बदला नहीं है। सेम वैसे ही हम लोग ट्रैकिंग वगैरह जाते हैं तो वो लोग से हम लोग जुड़ते हैं, तो वही स्टोरी थोड़ा सेम लग रहा है हम लोग को कि आज भी थोड़ा कुछ ना कुछ वैसा ही है, कोई ज़्यादा बदलाव हुआ नहीं है। सर ये मानते हैं कि विमल रॉय सर जैसे डायरेक्शन डायरेक्टर इस ज़माने में भी हमें मिलने चाहिए जो पुराने कल्चर को दिखाए? यस। तो सर एक बार बनता है जय जवान जय किसान, क्योंकि किसानों के ऊपर बेस्ड फिल्म है। यस यस सही बोलो। अच्छा जय जय जवान जय किसान। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। ओके 2 बीघा जमीन फिल्म देख कर आ रहे हैं आप लोग, क्या कुछ कहना चाहेंगे, कैसी लगी फिल्म? बहुत बढ़िया फिल्म है। 1953 में ये फिल्म बनाया है, यानी उस टाइम में ऐसा यानी रोंगटे खड़े हो गए देखते समय। इस टाइम में ऐसी फिल्म दिखाई नहीं देती, बहुत अच्छा लग रहा है। यानी उस टाइम में ऐसा होता था, ऐसी फिल्म बनती थी, वो सोच कर भी हैरान। मतलब आज के माहौल में ऐसी फिल्म देखना इट्स अपॉर्चुनिटी फॉर अस, तो बहुत ही अच्छी फिल्म बहुत ही, क्योंकि अभी जो किसानों का हमने देखा था हड़ताल, तो सेम सिचुएशन अभी भी है, क्योंकि जो पास्ट में था वही अभी भी चालू है, चेंज कुछ भी नहीं हुआ है। तो इस फिल्म से हमें ये लगता है कि और कुछ फ्यूचर में होना चाहिए जो काम करते हैं, जो मजदूर लोग होते हैं उनके लिए। तो कितना रिलेट कर पाए इस फिल्म को खुद से, क्योंकि हम तीनों भी गांव से है, और हमें हमारे गांव में भी यही चलता है, तो गांव में भी मजदूरी है और वो लोग वैसे ही सेम सिटी में आते हैं, सेम काम करते हैं, तो सिचुएशन कुछ चेंज नहीं हुई है, सिर्फ टाइम चेंज हुआ है लेकिन सिचुएशन सेम है। फर्स्ट हाफ एंड सेकंड हाफ की बात करें तो कौन से सबसे ज़्यादा सेकंड हाफ अभी हमने देखा नहीं है, अभी फर्स्ट हाफ हुआ है, इंटरवल हुआ है, इसलिए ब्रेक टाइम में अभी बाहर आ गए। दोनों भी वो ये फिल्म मैंने शायद 10 साल पहले देखी है, तो डेफिनेटली फर्स्ट हाफ तो अच्छा ही है, लेकिन जो एंडिंग है मतलब वो खतरनाक है, एंडिंग मतलब बहुत ही खतरनाक है उसका जो एंड है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे अपने फ्रेंड के रिलेटेड कि उन्हें भी ये फिल्म देखनी चाहिए? हाँ बिल्कुल, ये मास्टरपीस है, क्योंकि जो विमल रॉय और जो बलराज सहनी ने जो ये एक्टिंग की है और वो बहुत नेचुरल लगता है, क्योंकि इसमें जो भी दिखाया है वो बहुत नेचुरल है, और सबने देखनी चाहिए क्योंकि ये ग्राउंड लेवल की मूवी है और इससे हर कोई हम रिलेट करते हैं, क्योंकि हमने कितने भी बोले डेवलपमेंट हुआ है लेकिन उतना नहीं हुआ है, हम भी जानते हैं, तो हम सब रिलेट करते हैं, सबने देखा। थैंक यू सो मच। एक बार तो बनता है कि जय जवान जय किसान। टाइटल सॉन्ग आपने सुना है तो वो अभी भी सबके मुंह पर ये उसका धुन आता है, तो नेशनल न्यूज़ पर या दूरदर्शन पर ये म्यूजिक हमेशा चलता था, अभी हम देखते हैं ना तो ऐसा लग रहा है कि अरे ये म्यूजिक कितना सुना है, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। थैंक यू सो मच।
जमीन आप फिल्म देखे, कैसी लगी फिल्म आपको? फिल्म तो बड़ी भावुक फिल्म है और बहुत ही अच्छी फिल्म है, जो जिसमें 2 बीघा ज़मीन में जो दिखाया गया है, जो विषय जो उन्होंने लिया है कि साहूकारी जमींदारी, और उसमें बेचारा गरीब किसान किस तरह पीस जाता है, वो सब देख के दिल बहुत उमड़ आ गया, भर गया है। इस फिल्म को डायरेक्ट किए हैं और 70 साल बाद एक बार फिर बड़े स्क्रीन पे ये फिल्म देखी जा रही है ब्लैक एंड वाइट, तो कितनी यादें ताज़ा हुई उस ज़माने की? उस ज़माने की बहुत सारी यादें ताज़ा हो गई, ऐसे जैसे बारिश जो आ रही थी, बारिश के समय में जैसे ज़मीन में नांगर एक किया जाता है, उसको हल जो बोलते हैं, हल जो ये करते हैं, वो एक देखने को मिला, बारिश की घरघराहट, उसका जो आवाज़ वो बहुत ही अच्छा लगा। ब्लैक एंड वाइट होने के कारण वो जो ग्रीनरी है वो हम नहीं उतना देख पाए, लेकिन वो सब देख के गाँव की याद आ गई। तो कितना प्रिफेयर करना चाहेंगे कि इस जनरेशन के जो लोग हैं उन्हें उस जनरेशन के फिल्में देखनी चाहिए, बहुत कुछ सीख मिलती है? हाँ, ये आपने क्वेश्चन बहुत अच्छा पूछा है, क्योंकि आज की तारीख में देखा जाए तो खेती बाड़ी करना, अपने कल्चर, अपने नेचर को संभालना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो गया, क्योंकि बारिश पानी की बहुत ही ज़रूरत है, और नेचर को नहीं संभालेंगे तो पानी वो सब नहीं मिलने वाला। इस फिल्म के राइटर की बात करें, रविंद्रनाथ टैगोर हैं जो इस फिल्म के राइटर हैं, जो इस दुनिया में नहीं है, फिर भी अगर उनके राइटिंग की बात किया जाए तो हमारे दास्तान भी है जनवर्मन उनके लिखा हुआ, तो कितनी इस फिल्म को देखते हुए उनके बाकी की फिल्में याद आ जाती हैं? हाँ, बाकी की फिल्में तो याद आ जाती है। रविंद्रनाथ टैगोर जी तो उनका तो लिखने का वो अंदाज ही अलग था, और जैसे इतिहास भी गवाह है उनके बारे में, उन्होंने जो जो लिखा है वो आज भी है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर। फिल्म कैसी लगी? 2 बीघा बहुत अच्छी लगी, बहुत बरसों के बाद देखी तो भी अभी बहुत प्रभावी लगी, बहुत परिणामकारक लगी और बहुत अच्छा लगा। 1953 के जनरेशन की फिल्म 2023 में देखी जा रही है, तो कितनी डिफरेंट आपको लगी? नहीं, अभी भी वो रिलेवेंट है ऐसा मुझे लगा, कि क्योंकि अभी भी लोग ऐसे स्थलांतर हो रहे हैं जिसके जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट हो रहे हैं उसके कारण अभी भी लोग ऐसे ही माइग्रेट हो रहे हैं, तो ये फिल्म अभी भी रिलेवेंट है ऐसा मुझे लगता है। फिल्म एक विलेज और किसान के ऊपर आधारित है, रविंद्रनाथ टैगोर ने इसे लिखा है, तो कितनी यादें ताज़ा हो जाती हैं, कितने रिलेट कर पाते हैं? बराबर है, ये अभी अभी जो शेतकरी आंदोलन हुआ दिल्ली में, वो भी ऐसा ही आंदोलन था कि ये जो गरीब लोग हैं वो बड़े बड़े प्रोजेक्ट होते हैं और ये श्रीमान लोगों का, श्रीमान लोग मालामाल बन जाते हैं और गरीब लोग वहाँ से उखाड़ दिया जाते हैं। सर, इस जनरेशन को क्या कहना चाहोगे कि इस फिल्म को देखना चाहिए? जो पहले देखना चाहिए, दीज आर क्लासिक फिल्म, सो वी हैव टू लर्न फ्रॉम दिस फिल्म एंड दिस इज एंटरटेनिंग ऑल्सो, बट दिस इज नॉट अ शैलो एंटरटेनमेंट, दिस इज अ डीप एंटरटेनमेंट, थॉट प्रोवोकिंग एंटरटेनमेंट, सो दिस टाइप ऑफ इनिशिएटिव इज वेरी मच अप्रिशिएटेड। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू। लगी फिल्म 1953 की, ये फिल्म है ब्लैक एंड वाइट, तो आप लोग कितना एंजॉय किए इस फिल्म को? बहुत अच्छा एंजॉय किया मैम, और स्टोरी उसकी बहुत ही अच्छी थी। बेसिकली आप गांव की स्टोरी दिखाई गई, आप सबके गांव होंगे आई होप, तो कितना रिलेट कर पाए? हां, बहुत ज्यादा। वो स्ट्रगल हमने बहुत उस बच्चे ने और उसके पापा ने जो स्ट्रगल किया पैसों के लिए, बहुत अच्छा लगा। आप अपने फ्रेंड फैमिली को बोलना चाहेंगे कि ये फिल्म देखिए? जरूर, पापा फ्रेंड सबको बताएंगे। थैंक यू सो मच गाइस। थैंक यू। थैंक यू मैम। फर्स्ट आप हमने आपसे पूछ चुके हैं, सेकेंड आपको कैसे लगी फिल्म? बहुत हार्ट टचिंग था, और गाँव में से जो लोग आते हैं शहर में, बॉम्बे या कलकत्ता सिटी में आते हैं, तो इनके लिए जो स्ट्रगल रहता है ना वही वो दिखाए, रोंगटे खड़े हो गए, और लॉयलिटी कितनी रहनी चाहिए, किसान कितना लॉयल रहते हैं ना वो दिखाए, बहुत अच्छा लगा, वो आँख में पानी आया। थैंक यू सो मच। थैंक यू। ओके, हाय मैम, 2 गज जमीन फिल्म देख कर आ रही हैं आप ब्लैक एंड वाइट, कैसी लगी फिल्म आपको? ऑफ कोर्स इट्स अ वंडरफुल, आई मीन इज इट ओके इफ आई स्पीक इन इंग्लिश? या
दिस इज अ फिल्म विच आई एम श्योर विल टच ऑडियंसेस इरिस्पेक्टिव ऑफ विच एरा दे बिलोंग टू. Although this film, I mean, dates back to the 1950s, yeah. I think it is very much relevant even today. And कहानी बहुत ही unique. Yeah. It's very touching. Yes. दिखाई गई है. तो आप कितना relate कर पाए आप? I think, like I said, this is a film which is a classic. So irrespective of which era you belong to, and even the age, I think it moves the young and the old alike. फिल्म की बात की जाए फर्स्ट हाफ एंड सेकेंड हाफ आपको किसमें सबसे ज़्यादा आपके हार्ट टचिंग लगी उस फिल्म? आई थिंक द वेरी फर्स्ट हाफ इज मोर मूविंग बिकॉज यू सी द स्ट्रगल ऑफ द फैमिली एंड टूवर्ड्स द एंड ऑफ द फिल्म आई थिंक द लाइक बिमल रॉय डॉटर और समबडी सेड देयर दैट द अर्लियर वर्जन हैड द पावर ऑफ लूजिंग हर लाइफ एंड समथिंग लाइक दैट सो आई थिंक आई वुड लाइक टू गो विद दैट सॉर्ट ऑफ एन एंडिंग वेयर विच वुड हैव बीन मोर रियलिस्टिक. You know, because here, although they lose the part of the land, I think they still have the, all of them coming together. So they have some hope to look after. I think real life is not like that. Yeah. I mean, real life is quite painful. So that way, yeah. I think every capitalist should watch. Of course, probably that will not touch them or anything. Or at least we should let our children watch these films. Because we have hope with the young. So when you talk about dreams and individualism and all those things, probably you are sacrificing the human. You're sacrificing the pain and the sorrow of the people who are deprived of so many things in life. So money is not everything kind of, maybe I'm not being realistic there talking like that. But I still have hopes with the young. So I think the young generation, every youth must watch films like this. Thank you so much, ma'am. Thank you. First half, हमने आपसे पूछ चुके थे. Second half, आपको कैसी लगी? Second half में ज़्यादा film मतलब relate करती है. मतलब जो जो नए लोग हैं उनको देखना पड़ेगा ये फिल्म. तो इस फिल्म को कितना जबकि इसके एंडिंग की बात करें उसके लैंड छीन गए उसे बिना परमिशन के उसके बाद मौका ही नहीं मिले कि अपने लैंड को छुड़ा सके तो कितना रिलेट कर पाए कि एंडिंग ऐसी होगी आपने सोचा था? नहीं एंडिंग वाज अनएक्सपेक्टेड तो बहुत ही मतलब वो इंटरेस्टिंग फिल्म थी. तो अब हम ये क्वेश्चन कर सकते कि फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ आपको कौन हार्ट टचिंग रहा कौन सा पार्ट आप था? हार्ट टचिंग पार्ट वॉज द वो जो उनको चोरी करनी पड़ती है मतलब उनके बच्चे को. हाँ बच्चे को चोरी करनी पड़ती है अपनी माँ को अपने पिताजी को बचाने के लिए वो सब मतलब वो देयर वॉज सम हार्ट टचिंग. थैंक यू सो मच. थैंक यू. फिल्म कैसी लगी आपको? फिल्म बहुत अच्छी है बट एक हिसाब से जब हम एक्सप्लॉयटेशन की बात करते हैं वो तो होती है बट एक इन जनरल बेवकूफ़ी की भी बात होती है. ठीक है इनके पास काफ़ी सारे मौके थे अपने आप को रिडीम करने के पर एक चीज़ होती है ना कि कई बार आपको थोड़ा खुद ही बदमाशी करनी पड़ती है इन ऑर्डर टू. सो मैं ना जब वो बच्चे ने बहुत हेल्पलेस तरीके से वो घड़ी बेच के पैसा लाया घर पर तो मैं थोड़ा सा सोच रही थी कि यार ठीक है क्या ही हो जाएगा तेरी ज़मीन बच जाएगी इतने तुम हरीशचंद्र बनोगे तो फिर आई डोंट नो मतलब दैट्स वेरी बट ये फिल्म 1953 की है तो ऐसा थोड़ी नहीं कि चोरी तो तब भी हो रही थी. बात होती है अगर देखा जाए किसान है और उनकी जो उन्होंने किया नहीं है तो बच्चों को सिखाना है. नहीं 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 मेरे को समझ आ रहा है पर द पॉइंट इज कि हर तरीके की हेल्पलेसनेस अंडरस्टैंडेबल थी कि उस बच्चे का वो करना भी एक तरीके से उसका बेसिस गलत नहीं था. मैं बस ये कहना चाह रही हूँ और पिक्चर बहुत अच्छी लगी. बहुत अच्छी थी ऑफ कोर्स बहुत अच्छी थी. रिलेट कितना कर पाई आप? बिल्कुल भी नहीं मैं बहुत अमीर घर से हूँ मैं कहाँ से रिलेट करूँ मैं क्यों रिलेट करूँ मैं कैसे झूठ बोलूँ यहाँ पे खड़ी होके कि अरे मुझे तो सब समझ आया मेरे दिल में तो ऐसे ऐसे हुआ मैं नहीं बोल सकती मैं नहीं रही उस पोजिशन पर. फिर भी अगर हम बात करते हैं कि ये फिल्म एक गरीब फैमिलीज की दिखाई गई एक विलेज की कहानी दिखाई गई तो कभी ये थॉट प्रोसेसर्स तो होते होंगे. देखो प्रिविलेज अपनी समझनी ज़रूरी है और तुम जब प्लेस ऑफ प्रिविलेज पे हो तो तुम्हें ये समझना ज़रूरी है कि तुम किसी को एक्सप्लॉइट ना करो दैट्स इट. बट ये एक फिल्म है जो रियल कहानी पे भी बेस्ड है अगर हम बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं घटनाएँ हमें देखने को मिलती हैं. ऑफकोर्स दिखती हैं तो वहीं पे तो वो फॉल्ट तो सिस्टम का ही है कि सिस्टम वैसा है कि इतने गरीब लोग एक्सप्लॉइट हो रहे हैं दैट्स द पॉइंट. तो क्या प्रिपेयर करना चाहेंगे अब अपने फ्रेंड एंड फैमिली को? हाँ कुछ लोगों को तो सजेस्ट करूँगी कुछ लोग हैं जिनको सिर्फ मसाला पसंद है तो उनको नहीं. थैंक यू सो मच.
फर्स्ट हाफ में पूछा और सेकेंड हाफ पूछ रहे हैं, कैसी लगी फिल्म आपको, ओवरऑल फिल्म कैसी लगी आपको? फिल्म बस मुझे ओरिजिनल लगी और डाउन टू अर्थ लगी, क्योंकि उसमें जो दिखाया था वो ओरिजिनल दिखाया था सब, और बल्ला सानी ने जो एक्टिंग की है मतलब वो लाजवाब। कोई कितना रिलेट कर पाए आप इससे? रिलेट मतलब रिलेट कैसे, मैं तो खुद वैसा वर्क नहीं किया या मेरे फैमिली में भी नहीं किया, लेकिन हाँ हमारे फैमिली में खेती करते थे तो मैं थोड़ा दूर से देखता था, तो सेम वही सिचुएशन है आज भी। फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ किसमें सबसे ज़्यादा एंजॉयमेंट लगी, कौन? नहीं दोनों में, क्योंकि वो जो सेकंड में दिखाया उसका कुछ तो लिंक फर्स्ट में था, और उसके डायलॉग भी बहुत अच्छे थे, जैसे किसान का बच्चा होके भी तू चोरी करता है, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू।